दोस्तों दुनिया भर में पाए जाने वाले सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक कैसोबरी बर्ड एक ऐसा पक्षी है जो विश्व का तीसरा सबसे लंबा और सबसे वजनदार पक्षी है। बताया जाता है कि इनके पंख होने के बावजूद ये उड़ नहीं सकते क्योंकि इनके पंख इतने भारी होते हैं कि ये उड़ने में असमर्थ होते हैं। दरअसल ये पक्षी डायनासोर के सबसे करीबी प्रजातियों में से एक है क्योंकि इनके सिर पर एक नुकीला धातु होता है जो डायनासोर की प्रजातियों में देखा जाता था। साथ ही ये इतने आक्रामक होते हैं कि ये अपने नुकीले धार वाले पैरों से इंसानों को पल भर में मार भी सकते हैं।